सो हेलो गाइस, माय नेम इज़ शिव सिंह और आप देख रही है मोटो ब्लॉग। सो गाइस, फाइनली अपना टायर अपग्रेड करवाने वाले हैं अपना NS 125 में, जो कि अपना आगे वाला चक्का जो है जो 80 सेक्शन का है, 80/70/17 का है। और यहाँ पे मैं लगाने वाला हूँ, देख सकते हैं 100 mm का, जो कि मेरा पिछला टायर जो है उसी तरीक़े से ये आगे वाला है। तो ये 100 है। तो इसको लगाने के बाद कितना अपना टायर मोटा होता है, कैसा लगता है देखने में, चलते हैं फिटिंग करवाते हैं। उसके बाद देखते हैं अपना कैसा लगता है, लुक कैसा आता है। ये 100 mm का है, 100/70/17 का है। और ये लगाने के बाद देखते हैं, चेक करते हैं कैसा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। तो चलिए अपने मोटो ब्लॉगिंग के सेटअप पे आ चुके हैं और यहाँ से चलते हैं फटाफट टायर इंस्टॉल करवाने के लिए। तो 2 मिनट ज़रा गाड़ी स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि सुबह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हुआ है, कल से स्टार्ट नहीं हुआ है। चलिए यूपी को। और यहाँ पे सबसे पहले मैं रहता था, बहुत पहले यहीं पे रहता था मैं। और यहाँ के मेरा फ्रेंड लोग हैं सब, ये बहुत पहले। अरे यार वो वाला खराब हो गया है, वो वाला तो अभी तक खराब बा, वो अभी भी खराब बा। वो जाके बोले भाई तो दूसरा बा। देखा तो यहाँ देख, यहाँ देख, यहाँ देख, हाँ हाँ, ये यूट्यूब में भी डायरेक्ट यूट्यूब में। हाँ हाँ, यहाँ घूम रहे हम लोग। तो पहले यहीं पे हम लोग रहते थे, काफ़ी अच्छा लगता था यहाँ पे। ये हमारा पुराना घर है और यहाँ से मैं शिफ्ट हो चुका हूँ कहीं और। तो ये पुराना घर है, अच्छा लगता है यहाँ पे भी। परफेक्ट। अब मस्ती मजाक करो यार, बिना मस्ती का तो कुछ होने वाला नहीं है। ओ चाचा, ये चाचा कहाँ जा रहे हैं? तुम स्टेट जा रहे चाचा। यहाँ पे गाड़ी कम, टोटो ज्यादा नजर आता है। टोटो तो भरी भरपूर है। ध्यान हटी, दुर्घटना घटी। कब दायां से बायां ढुक जाए कोई ठीक नहीं है। अरे कहना क्या चाहते हो? जो टायर लगा दिए अच्छा।
दे दे दे। सो गाइस फाइनली हम लोग अपना टायर इंस्टॉल करवा चुके हैं और गाड़ी तो काफ़ी हेवी लग रहा है चलाने में। तो लग रहा है कुछ भारी भरकम कोई चीज़ आ गया होगा। और बैलेंस भी सही है, ठीक ठाक है बैलेंस अपना। और बहुत जल्द अपना लगाने को है हम लोग को 130 सेक्शन का पीछे टायर लगवाएंगे। 30 या 40 लगवा सकते हैं पीछे वाला टायर में। और आगे चलिए खाली जगह में आपको दिखाते हैं ये इसका लुक कैसा है लगाने के बाद। चलिए लोग भी चेक करिए। और ये का टायर देखिए कितना मोटा लग रहा है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है टायर देखने में। और पहले का टायर है ये पूरा पतला हो चुका है और अभी देखिए देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और जल्दी पीछे वाला भी टायर इंस्टॉल करवाने वाले हैं। चेकआउट करिए कैसा लग रहा है, देखते देखिए और कमेंट्स करिए। ये 100/80/17 है, 100/80/17 है, जो कि ये पीछे वाला टायर में जाना चाहिए था। और इसको इंस्टॉल करवाए हुए हैं आगे वाला टायर में, जो कि लुक अपना काफ़ी ब्रॉड आ रहा है, देखने में भी अच्छा लग रहा है टायर। सो कमेंट्स करके बताइएगा कैसा लग रहा है। और अपना NS को थोड़ा इसी में थोड़ा सिनेमैटिक शॉट हो जाए, सिनेमैटिक शॉट एंजॉय करिए जो काफ़ी अच्छा लगने वाला है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं।
फाइनली आप लोग थोड़ा सिनेमैटिक शॉट एंजॉय किए होंगे, और सिनेमैटिक शॉट जो है बहुत डेंजरस तरीका से लिया गया है, जो कि इधर उधर से गाड़ी बहुत ज़्यादा फास्ट तरीके आ रहा है, तो इसी वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो गया होगा। लेकिन आप लोग टायर चेक किए होंगे, टायर कितना मोटा है, ब्रॉड लग रहा है थोड़ा देखने में, काफ़ी अच्छा है। ये सामने का टायर 100/80/17 है, जो कि काफ़ी अच्छा है। जो भाई लोग को थोड़ा कंफ्यूजन रहता है कि ये टायर 100 सेक्शन का लग पाएगा या नहीं लग पाएगा, तो चेक कर सकते हैं, मेरा गाड़ी में लग चुका है। तो 100 सेक्शन का टायर है जो मैंने इंस्टॉल करवा दिया, और अभी तक तो कोई चीज़ का प्रॉब्लम नहीं है। आगे देखते हैं। सो गाइस चलिए यहाँ से अपना करते हैं वीडियो को एंड। सो आप लोग को अगर मज़ा आएगा वीडियो में, और कोई भी अगर आपको शक होगा कि इतना सेक्शन का नहीं लग सकता है, तो मेरा गाड़ी में लगा हुआ है, चेकआउट करिएगा। सो चलिए यहाँ से करते हैं वीडियो को एंड। सो इसी तरीके से सपोर्ट बनाए रखिए। थैंक यू सो मच एंड लव यू एंड बाय बाय।